ओम प्रणाम नमस्ते। आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ, अगर आप सूखी खांसी से या किसी भी प्रकार की खांसी से आपको निजात नहीं मिल रहा, आपको राहत नहीं मिल पा रही, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, क्योंकि जब खांसी चलती है अक्सर रात में और विशेषकर सूखी खांसी तो उसमें काफ़ी तकलीफ़ होती है। व्यक्ति सो नहीं पाता, नींद नहीं आती है और अक्सर सूखी खांसी या कोई भी किसी भी प्रकार की खांसी रात में हमें सबसे ज़्यादा परेशान करती है। तो अगर आपको इस टाइप की कोई समस्या है और अगर आपको खांसी आपने अंग्रेजी ट्रीटमेंट या किसी भी प्रकार का कोई ट्रीटमेंट ले लिया है और आपको खास उपचार नहीं मिल रहा है, तो आप दो प्रकार के उपचार कर सकते हैं। पहला, आपको योग करना है। योग में भस्त्रिका प्राणायाम करना है आपको, क्योंकि अगर हमें सूखी खांसी होती इसका मतलब है कि जो हमारा कफ जो होता है वो सूख चुका है और जब तक वह पिघलेगा नहीं और पिघल कर निकलेगा नहीं, जब तक आपको सूखी खांसी निरंतर चलती रहेगी। तो पहला आपको क्या करना है, प्राणायाम करना है। कौन सा प्राणायाम करना है? भस्त्रिका प्राणायाम करना है। सुबह खाली पेट उठकर और आपको भस्त्रिका प्राणायाम करना है। दूसरा मैं आपको उपचार बताने जा रही हूँ कि आप क्या करें। आप सुबह उठकर और पानी को थोड़ा सा तेज़ गर्म करना है आपको। जिस तरह से आप दूध, चाय, कॉफ़ी पीते हैं, उसी तरह आपको लगभग आधा कप पानी तेज़ गर्म करना है उसी तरह से। और आपको एक दवा बताने जा रही हूँ जो मार्केट में उपलब्ध हो जाती है। आपको ये कफ सिरप लेना, आपको दिखाई दे रहा होगा ये कफ सिरप, ये कफ सिरप आपको लेना है। तो इस कफ सिरप को आपको क्या करना है, एक ढक्कन आपको उस गर्म पानी में, जो आपने आधा कप पानी को गर्म किया है, उस गर्म पानी में आपको एक ढक्कन पूरा भरकर और उसमें मिला देना है और सिप सिप करके, जो कप में आपने भरा है, सिप सिप करके आपको धीरे धीरे उसको घूंट घूंट करके पीना है। चुस्कियाँ लेकर पीना है, चाय की तरह, कॉफ़ी की तरह या फिर दूध की तरह, धीरे धीरे से। आप ऐसा प्रयोग दिन भर में 3 से 4 बार कर सकते हैं। फिर आप रात में सोते समय, जब आप रात में सोएं तो इसको क्या करना है, फिर उसी तरह पानी को गर्म करना है और जब आप सोने जाएं बिस्तर पे बैठ के एक ढक्कन ये सिरप को मिला लें और फिर आपको सिप सिप करके पी के और सो जाना है। आप देखेंगे कि आपको पीते ही आराम लगेगा। तो आप इसका प्रयोग 3-4 दिन करेंगे तो धीरे धीरे कफ पिघल कर भी बाहर आने लगेगा और आपको खांसी भी नहीं होगी। तो आप इस तरह से उपचार करके आप अपनी खांसी को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। आप भस्त्रिका प्राणायाम करिए और ये कफ सिरप का प्रयोग करिए, ताकि आपकी सूखी खांसी या किसी भी प्रकार की खांसी से आपको निजात मिलेगा। सभी को मेरा ओम प्रणाम नमस्ते। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। और इसी तरह से नई नई जानकारी प्राप्त करने के लिए आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में कोई भी अगर बीमारी, रोग के बारे में पूछना है या कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हैं। पुनः ओम प्रणाम।